एक बिल्ली और एक चूहा एक अद्भुत लड़ाई में उलझ गए हैं, जहां बिल्ली चूहे पर कूदने के लिए तैयार है, जबकि चूहा अपनी रक्षा के लिए खड़ा है। जैसे ही बिल्ली अपनी पंजे से चूहे पर वार करती है, चूहा चतुराई से बच जाता है और एक दीवार के छोटे दरारे में भागने की कोशिश करता है, जिससे बिल्ली निराश हो जाती है। बिल्ली अब एक ऊंची शेल्फ पर बैठी है, चूहे को नीचे देखकर अपनी अगली चाल की योजना बना रही है, जबकि चूहा सावधानी से अपने छिपने की जगह से झांक रहा है।